Namaskar friends, welcome back to my channel Living Economics. Today's video is all about the economics of Agriculture Bill 2020. Now this bill, this news has been proposed by many of my Hindi belt followers. They asked me to do the economic analysis of Agriculture Bill. So I would prefer doing this analysis and discussing this video in Hindi language. मैं आप सबको बता दूं कि मैं इस बिल के फेवर में कुछ नहीं बोलूंगी, इस बिल के अगेंस्ट में कुछ नहीं बोलूंगी, लेकिन मैं आपको कुछ इकोनॉमिक फिनोमिना समझाऊंगी जो इस बिल में एज्यूम किए गए हैं, और उस इकोनॉमिक फिनोमिना की मैं अच्छाइयाँ और उसकी बुराइयाँ मैं आपको बताऊंगी. आप एट द एंड ऑफ दिस एनालिसिस खुद ही डिसाइड करिए कि ये बिल फार्मर्स के लिए अच्छा है कि नहीं अच्छा है. तो चलिए पहले हम न्यूज पढ़ते हैं जो कि इंग्लिश में होगी. ओके, तो मैंने बीबीसी की न्यूज ली है और इस न्यूज की हेडिंग है फार्म बिल्स, आर इंडियाज न्यू रिफॉर्म्स आर डेथ वारंट फॉर फार्मर्स. और इसका मेन जो बिल है उसकी हेडिंग है व्हाट एग्जैक्टली डू द बिल्स प्रपोज. देख लेते हैं शॉर्ट में कि ये न्यूज क्या कह रही है. टेकन टूगेदर द रिफॉर्म्स विल लूजन रूल्स अराउंड सेल प्राइसिंग एंड स्टोरेज ऑफ फार्म प्रोड्यूस रूल्स that have protected India's farmers from the free market for decades. They also allow private buyers to hoard essential commodities for future sales, which only government authorized agents could do earlier. They outline rules for contract farming, where farmers tailor their production to suit a specific buyer's demand. One of the biggest changes is that farmers will be allowed to sell their produce at a market price directly to private players, agricultural business, supermarket chains and online grocers. Most Indian farmers currently sell the majority of their produce at government-controlled wholesale markets or mandis at assured floor prices. These markets are run by committees made up of farmers, often large landowners and traders or commission agents, who act as a middleman for brokering sales, organizing storage and transport, or even financing deals. It's a complex system underpinned by regulations and host of personal and business relationship is required. The reforms, at least on paper, give farmer the option of selling outside this so-called mandi system. So what is the issue? The issue is that it's unclear how this bill will play out in reality. For one, farmers can already sell to private players in many states, but what these bills do is offer a national framework. But farmers are mainly concerned that this will eventually lead to the end of wholesale markets and assured prices, leaving them with no backup of option. That is, if they are not satisfied with the price offered by the private buyers, they cannot return to the mandi or use it as a bargaining chip during negotiations. First, farmers will feel attracted towards these private players who will offer a better price for the produce. And once the government mandis are out of the market, these buyers can play and start exploiting the farmers. The government, on the other hand, has said the mandi system will continue and they will not withdraw the minimum support price they currently offer. बट फार्मर्स आर सस्पिशियस. तो मैंने दो तीन इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट इस बिल से निकाले हैं इसको पढ़ने के बाद, और उसकी उस इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट में क्या एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेजेस हैं, वो मैं आपको समझाऊंगी, और फिर देखते हैं ये बिल हमारे लिए कितना अच्छा है, हमारे लिए मतलब हमारे अन्नदाता के लिए कितना अच्छा है, हमारे फार्मर्स के लिए कितना अच्छा है. तो पहला इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट है फ्री मार्केट, दूसरा इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट है गवर्नमेंट रेगुलेशन और प्राइस कंट्रोल. प्राइस कंट्रोल के अंदर एक कॉन्सेप्ट आता है, वो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस. और तीसरा इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट इसमें जो हम डिस्कस करेंगे वो है बार्गेनिंग पावर या मार्केट पावर. इसके अंदर हम देखेंगे कि मार्केट पावर किसके हाथ में ज़्यादा है, फार्मर्स के हाथ में ज़्यादा है या फिर बायर्स के हाथ में ज़्यादा है. ठीक है, तो पहला इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट है फ्री मार्केट. फ्री मार्केट क्या होता है? फ्री मार्केट वो मार्केट है जिसमें किसी भी तरह का सरकार का हस्तक्षेप नहीं है. फ्री मार्केट इज अ मार्केट वेयर देयर इज नो गवर्नमेंट इंटरवेंशन, वेयर गवर्नमेंट इज नॉट कंट्रोलिंग द मार्केट थ्रू प्राइसेस, जहां पर सरकार प्राइसेस को कंट्रोल करके मार्केट कंट्रोल नहीं कर रही है, जहां पर सरकार सप्लाई को कंट्रोल करके मार्केट कंट्रोल नहीं कर रही है, जहां पर सरकार मार्केट को किसी भी तरीके से बाउंड्री से टेरिटरी से बांध नहीं रही है. ठीक है, वो है फ्री मार्केट इस कॉन्टेक्स्ट में, एग्रीकल्चर बिल के कॉन्टेक्स्ट में. दूसरा है गवर्नमेंट रेगुलेशन, जब सरकार कोशिश करती है मार्केट को कंट्रोल करने की फॉर फार्मर्स. लेट्स से हम फूड ग्रेन्स मार्केट की बात कर रहे हैं जिसमें कि व्हीट, राइस,
सब दाल चावल सब बिकता है उस मार्केट में, अगर वो फ्री है तो एक डिमांड है कंज्यूमर्स के साइड से और एक सप्लाई है कंज्यूमर्स प्रोड्यूसर्स के साइड से। जहां पर भी एक ऐसी क्वांटिटी जो कि डिमांड और सप्लाई की बराबर होगी वहां पर प्राइस उसका सेट हो जाता है। अब प्राइस जो है वो ऊपर नीचे करता है बेस्ड ऑन कि डिमांड ऊपर नीचे कर रही है कि नहीं। अगर किसी फूड ग्रेन की डिमांड ज्यादा हो जाती है फ्री मार्केट में प्राइस बढ़ जाता है, अगर किसी फूड ग्रेन की डिमांड कम हो जाती है मार्केट में प्राइस गिर जाती है। इसी तरीके से अगर सप्लाई कम होती है मार्केट में तो प्राइस बढ़ जाता है और अगर सप्लाई ज्यादा होती है मार्केट में तो प्राइस कम हो जाता है। तो एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या हुआ, एग्रीकल्चर मार्केट में क्या होता है जनरली, क्योंकि इंडिया की आधी पॉपुलेशन की जो लिविंग है, जो अर्निंग्स है, जो अर्निंग सोर्सेज है वो एग्रीकल्चर। यू कैन इमेजिन, आप इमेजिन कर सकते हो कि सप्लाई फूड ग्रेन्स की कितनी ज्यादा होगी, फूड ग्रेन्स की मार्केट में सप्लाई कितनी ज्यादा होगी। और अगर ये मार्केट फ्री रहा, अगर ये मार्केट फ्री रहा तो ज्यादा सप्लाई होने की वजह से प्राइसेस जो है वो कम हो जाते हैं, प्राइसेस इतने कम पड़ जाते हैं कि उनको प्रॉफिट फार्मर्स को नहीं होता है और उनकी उनका सब्सिस्टेंस लेवल से भी नीचे उनकी लिविंग चली जाती है। तो इन केसेस में सरकार क्या करती है, सरकार गवर्नमेंट जो है वो रेगुलेट करती है मार्केट को, इन द सेंस अब ये मार्केट फ्री मार्केट नहीं रहता है क्योंकि गवर्नमेंट देखती है कि उसका फार्मर्स जो है, उसका जो किसान है उसको कोई फायदा नहीं हो रहा है फ्री मार्केट में, और क्योंकि सप्लाई बहुत ज्यादा है फूड ग्रेन्स की डिमांड के कंपेयर में प्राइसेस जो है वो बहुत कम हो जाते हैं और फार्मर्स की गरीबी बढ़ती जाती है, उनकी इनकम कम होती जाती है। इस केस में सरकार जो है वो क्या करती है, प्राइस कंट्रोल करती है। दो तरीके के प्राइस कंट्रोल होते हैं, जब सरकार जो है वो ऊपर प्राइस को ऊपर जाने से रोकती है उसको बोलते हैं प्राइस सीलिंग, जब सरकार प्राइस को नीचे जाने से रोकती है तो उसको बोलते हैं प्राइस फ्लोरिंग और प्राइस फ्लोर। तो ये जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है ये एक तरह का प्राइस फ्लोर है कि सरकार जो है वो फार्मर्स को, किसानों को एश्योर करती है कि तुम अच्छे से प्रोड्यूस करो, चिंता मत करो कि तुम्हारा प्राइस गिर जाएगा क्योंकि सप्लाई ज्यादा बढ़ गई है। क्योंकि अगर प्राइस तुम्हारा लेट से 10 रुपए से नीचे गिरा, तुम एज्यूम कर रहे हैं कि 10 रुपए मान लो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, तो अगर तुम्हारा 10 रुपए से नीचे गिरा तो हम तुम्हारा सामान खरीद लेंगे, हम तुम्हारा फूड ग्रेन्स खरीद लेंगे, हम तुम्हारे खाद्यान्न पदार्थ खरीद लेंगे, तो तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है कि तुम कम ही बनाओगे, क्योंकि अगर तुम कम बनाओगे तो हमारी बहुत सारी जनता जो है वो भूखी रहेगी। जब हमारी पिछली सरकारों ने पिछले कई सालों से एग्रीकल्चर मार्केट को कंट्रोल किया, रेगुलेट किया, तो उन्होंने उनको मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया और उन्होंने उनको एश्योरेंस दिया कि चाहे तुम कितना भी प्रोड्यूस करो प्राइस नहीं गिरेगा मिनिमम सपोर्ट प्राइस के नीचे। गिरेगा इन द सेंस, अगर कोई कहता है कि हम तुम्हें 5 रुपए देंगे और हमें 1 किलो धान दे दो, तो सरकार बैठी है तुमसे 10 रुपए पर केजी धान खरीदने के लिए, तो तुम्हें उनको 5 रुपए में नहीं बेचना पड़ेगा। दूसरी चीज और इसमें ये थी गवर्नमेंट रेगुलेशन में कि उन्होंने मंडी जो है, मार्केट जो है वो रेगुलेट करके रखा था कि तुम खाली इन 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 लोगों को अपना सामान बेच सकते हो, और क्योंकि ये सरकारी लोग हैं इसलिए ये अपना फायदा नहीं देखेंगे। लेकिन इसमें एक चीज और थी, पर जो हमारे छोटे गरीब फार्मर्स हैं जिनके पास कम एकड़ की जमीन है उनके और डायरेक्ट मंडी खरीदारों के बीच में बिचौलिए होते थे, जिनको हम इंग्लिश में इंटरमीडियरीज बोलते हैं। ये क्या करते थे, ये तो वहां फ्री में काम नहीं कर रहे हैं, ये अपना फायदा ले रहे हैं। तो अगर भी खरीदार कह रहा है जो उस मंडी के रेगुलेशन में आता है वो ये कह रहा है कि मैं 20 रुपए पर केजी में इनका धान या राइस ले लूंगा, और बिचौलिया आके किसान को बताता है कि तुम्हारा धान जो है वो 10 रुपए में लेने के लिए तैयार है, तो बिचौलिए ने अपना, एजेंट ने अपना 10 रुपया बीच में प्रॉफिट बनाया। दैट इज वाई द फार्मर्स वर नॉट गेटिंग डायरेक्ट बेनिफिट्स ऑफ द प्राइसेस which was proposed by the buyers. लेकिन उनको फायदा था इस चीज का कि उनको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही थी, ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नहीं था क्योंकि सारा एक ही मंडी में सामान बिक रहा था। पर बिचौलियों का काम जो था वो फार्मर्स के पास पैसा कम ज्यादा था जितना भी बायर्स उनको ऑफर करते थे, सरकारी बायर्स और जो भी रेगुलेटेड बायर्स जो सरकार ने पहले से ही सेट करके रखे थे। तो फार्मर्स अपना आराम से थे और उनको सरकार की एश्योरेंस थी। उस जमाने में जब ये बिल, जब गवर्नमेंट रेगुलेशन की जरूरत थी तो ये सही तरीका था, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे खरीदार
खरीदार नहीं थे मार्केट में, फार्मर्स डायरेक्टली कंज्यूमर्स तक नहीं पहुंच पा रहे थे। ठीक है, आपका जो बिल है वो फ्री मार्केट की तरफ ज्यादा है, उसका झुकाव फ्री मार्केट की तरफ ज्यादा है, उसका झुकाव प्राइवेट प्लेयर्स की तरफ ज्यादा है। 1990 से पहले हम लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन के फायदे नहीं देख रहे थे, इसलिए हमारा मोस्ट ऑफ द इकॉनमी जो थी वो ओपनड अप नहीं थी, कंट्रोल्ड थी और क्लोज्ड इकॉनमी थी, बहुत ज्यादा लिबरल इकॉनमी नहीं थी जहां पर हम ट्रेड कर सके बाहर वाले मार्केट से। हमने जब ओपन अप किया तो हमारे प्रोड्यूसर्स को ज्यादा फायदा मिला बढ़ते हुए मार्केट का, क्योंकि हमारे पास ज्यादा बार्गेनिंग पावर है एज अ प्रोड्यूसर। अगर तुम नहीं खरीदोगे तो कोई और खरीदेगा, कोई और नहीं खरीदेगा तो कोई और खरीदेगा, पर मेरा मार्केट बढ़ा हुआ है। इसलिए हम जब ओपन अप करने की बात कर रहे थे, ग्लोबलाइजेशन की बात करते, हम कर रहे थे कि हमारा मार्केट बढ़ा हुआ है और हम हमारी बार्गेनिंग पावर एज अ प्रोड्यूसर इज हायर, बिकॉज आई डोंट हैव ओनली यू एज माई कंज्यूमर, आई हैव 100 पीपल हु कैन बाय माई प्रोडक्ट इफ दे वॉन्ट टू, एंड आई एम नॉट सपोज टू सेल इट टू यू ओनली। मेरे पास खाली तुम ही नहीं हो, बाकी बहुत सारे लोग हैं। इसी तरीके से जब ये बिल, एग्रीकल्चर बिल जो है 2020 का, वो प्राइवेट प्लेयर्स की बात कर रहा है और वो गवर्नमेंट रेगुलेशंस को कम करने की बात कर रहा है, वो ये कह रहा है कि फार्मर्स आर अलाउड टू सेल देयर प्रोड्यूस टू एनीवन। यानी कि अगर ये फ्री मार्केट की तरफ बढ़ रहा है तो ये कह रहा है कि फार्मर्स को अब ज्यादा बड़ा मार्केट मिल गया, वो कोई जरूरी नहीं है उन्हीं लोगों को बेचें जो कि सरकार ने रखे हैं खरीदने के लिए, लेकिन वो किसी को भी बेच सकता है फार्मर जिसके साथ उसकी डीलिंग अच्छी हो जाए। मंडी ही तुम्हारे लिए सब कुछ नहीं है, जाओ और जहां समझ में आए वहां जाके बेचो। अब इसका फायदा क्या है? इसका फायदा ही मार्केट फिनोमेना है, एक्सटेंडेड मार्केट का फायदा क्या है, मार्केट एक्सपेंशन का फायदा क्या है, कि प्रोड्यूसर्स के पास बहुत सारे बायर्स होते हैं खरीदने के लिए, उनकी बार्गेनिंग पावर अच्छी होती है, कोई जरूरी नहीं है कि वो सरकार को और उन्हीं लोगों को बेचो जो सरकार ने सेट किए हैं, उसकी किसी के साथ भी डीलिंग हो सकती है, उसकी अमेजोन के साथ डीलिंग हो सकती है, उसकी फ्लिपकार्ट के साथ डीलिंग हो सकती है, उसकी कोई भी प्राइवेट प्लेयर्स जो है मार्केट में जो कि कंज्यूमर्स और फार्मर्स को कनेक्ट कर रहे हैं उनके साथ डीलिंग आज की डेट में है। आज की डेट में ऐसे लोग हैं जो आपका सामान खरीद लेंगे, बल्क में खरीद लेंगे और वो अपना प्रॉफिट बना के कंज्यूमर्स को बेचेंगे। ठीक है, तो बिल ने क्या किया, जब उन्होंने देखा कि आज की डेट में वो प्लेयर्स हैं जो आपका सामान खरीदने के लिए तैयार है, उन्होंने कहा कि जाओ मंडी के बाहर जाओ और बेचो। ये है एग्रीकल्चर बिल 2020 का, कि उन्होंने मंडी की जो टेरिटरी बनाई थी उसको मिटा, फार्मर्स को कोई जरूरी नहीं है कि वो मंडी में ही बेचे, वो कहीं भी बेच सकते हैं, ये उनकी मर्जी है, वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में भी बेच सकते हैं, पहले उनको स्टेट का भी कोई बैरियर नहीं है, जहां तक वो जा सकते हैं वहां तक वो अपना सामान बेच सकते हैं, कंपनीज आके उनका सामान खरीद सकती है, कोई बैरियर नहीं है। उनके पास अब ज्यादा लोग हैं उनका सामान खरीदने के, ना कि खाली सरकार, ज्यादा लोग हैं उनके पास सामान खरीदने के लिए। इसको हम अगर मार्केट में देखें, इकोनॉमिक्स फिनोमेना में देखें, तो देखें कि अब हमारे पास खाली सप्लाई ही ज्यादा नहीं है जो कि हमारा प्राइस कम कर रही है, हमारे पास डिमांड भी ज्यादा है जो कि हमारा प्राइस कम नहीं होने देगी। तो जो मार्केट फिनोमिना आज की डेट में ये है कि जब आपने मार्केट एक्सपैंड किया तो आपकी डिमांड जो है बढ़ गई, आपकी कंज्यूमर्स बढ़ गए, जिसकी वजह से इक्विलिब्रियम प्राइस या फूड ग्रेन्स का प्राइस या एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स का प्राइस जो है वो अब गिरने नहीं पाएगा, क्योंकि हमारे पास इनफ डिमांड, प्राइस नहीं गिरेगा क्योंकि डिमांड भी ज्यादा है, अगर सप्लाई ज्यादा है तो डिमांड भी ज्यादा है तो प्राइस नहीं गिरेगा। ये दो बातें हो गई। तो फ्री मार्केट में हमने देख लिया कि गवर्नमेंट ने क्यों रेगुलेट किया है, शुरू शुरू में जब हमारे पास लोग नहीं थे खरीदने के लिए और एक एक कंज्यूमर तो जाएगा नहीं फार्मर के पास खरीदने के लिए, अब हमारे पास बड़ी बड़ी कंपनीज हैं। और इस बिल में एक और चीज है कि अब उनको कंपनीज बोल सकती हैं कि भाई तुम मेरे लिए गेहूं बनाओ, कि चावल बनाओ, कि तुम मेरे लिए ऑलिव बनाओ, कि तुम मेरे लिए सनफ्लावर बनाओ, क्या बनाओ, ये कंपनीज के उनके साथ डीलिंग है, जैसा अच्छा लगे वैसा करो। और सरकार इस बिल में ये भी है कि अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारा इन कंपनीज के साथ, प्राइवेट कंपनीज के साथ ज्यादा फायदा नहीं हो रहा है, तो हम बैठे हैं, हम तुम्हारा सामान खरीद लेंगे उसी सपोर्ट प्राइस पे जो सपोर्ट प्राइस हमने सेट किया है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो हमने सेट किया है, और हमारी मंडीज भी हैं, हम खरीद लेंगे। तो इसमें ये है रेगुलेशन से फ्री मार्केट मार्केट की तरफ जाने में, फार्मर्स डरे हुए हैं, उनका डर भी जायज है, क्योंकि इसमें एक और इकोनॉमिक फिनोमेना है जिसको बोलते हैं मार्केट पावर, जिसको बोलते हैं गोइंग टुवर्ड्स मोनोपोली, जिसको कभी कभी बोलते हैं कार्टल। और इंस्टेड ऑफ मोनोपोली आई वुड यूज अ टर्म मोनोपसोनी,
क्योंकि मोनोपसोनी वो टर्म है इकोनॉमिक्स का जिसमें बायर एक होता है और सेलर्स बहुत ज्यादा। असलियत में फार्मर्स इसलिए डर रहे हैं कि अगर ये 10 हमें खरीदने वाले दिख रहे हैं लेकिन अगर ये आपस में ही मेल जोल कर लें और बोल रहे हैं कि ठीक है हम सब मिलके इनको सिर्फ इतना ही प्राइस ऑफर करेंगे, इससे ज्यादा हम इनको प्राइस ऑफर नहीं करेंगे, तो वो सब मिलके बन जाता है एक बायर, जिसको हम इंग्लिश में इसका इकोनॉमिक टर्मिनोलॉजी है जिसको हम बोलते हैं मोनोपसोनी। मोनोपसोनी में बायर्स के पास ज्यादा बार्गेनिंग पावर होती है क्योंकि सेलर्स तो बहुत सारे हैं और खरीदना मुझे है, तो मुझे जो सस्ते में देगा मैं उससे लूंगा या लूंगी। हमें दिख रहा है थ्योरी में कि बहुत सारे बायर्स हैं, लेकिन अगर ये आपस में तालमेल कर लेते हैं सारे बायर्स, सारी बड़ी कंपनीज आपस में तालमेल कर लेती हैं और ये कहती हैं फार्मर्स तो बहुत सारे हैं, सेलर्स तो बहुत सारे हैं, हम मेक श्योर करेंगे कि हम 10 रुपए से ज्यादा इनको दे ही ना, तुम भी मत देना हम भी नहीं देंगे, तो वो मोनोपसोनी में कन्वर्ट हो जाएगा जिससे कि बार्गेनिंग पावर बायर्स के हाथों में ज्यादा हो जाएगी कंपेयर टू फार्मर्स के हाथों में। तो फार्मर्स इसी चीज को लेकर डर रहे हैं कि अगर ऐसा हो गया तो हमारे पास मंडी भी नहीं बची। मैं यहाँ ये बोलना चाहूंगी अगर सरकार ने डिसाइड किया है कि मंडी रहेगी तो शटडाउन होने का कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि शटडाउन वही बिजनेस करता है जो प्रॉफिट मेकिंग होता है। प्रॉफिट मेकिंग में अगर हमने मंडी खोली है, प्रॉफिट मेकिंग में अगर हमने कोई फर्म खोली है तो हम उसको शटडाउन करेंगे, वरना हम क्योंकि हमसे कोई खरीद नहीं रहा है या हमको कोई बेच नहीं रहा है तभी हम शटडाउन करेंगे, वरना हमारा कोई पर्पस नहीं है शटडाउन का। सरकार जो है वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, अगर उसने मंडी खोली है फार्मर्स के लिए तो कायदे से तो सरकार को शटडाउन नहीं करना चाहिए। तो आपको ये समझ में आ गया है दो चीजें इसमें कि थ्योरी में फ्री मार्केट आज की डेट में पहले अच्छा नहीं था क्योंकि पहले हमारे पास बायर्स नहीं थे, आज की डेट में अच्छा है क्योंकि आज हमारे पास बायर्स हैं। रियलिटी में अगर ये बायर्स सारे मिलके मोनोपसोनी बना लेते हैं और सिंगल बायर बन जाते हैं तो फार्मर्स को नुकसान होगा और उनको ये लग रहा है, फार्मर्स को ये लग रहा है कि वो वापस नहीं जा सकते क्योंकि फिर मंडीज भी नहीं बचेंगी। लेकिन मेरे हिसाब से अगर मंडीज जो है वो प्रॉफिट मेकिंग नहीं है, वो कोई प्राइवेट फर्म नहीं है, मंडीज अगर सरकार ने फार्मर्स के लिए ही बनाई है तो वो वहां पर रहेंगी जैसा कि सरकार कह रही है। तो अब आप ये डिसाइड करिए कि ये एग्रीकल्चर बिल 2020 इज गुड फॉर फार्मर्स और नॉट। Whatever loopholes are there, like they may form a cartel, they may form one monopsony where they would be a single buyer, then there may be issue for the farmers. अगर monopsony हो गया तो फिर issues है farmers के लिए। तो सरकार को ये भी देखना है कि ये चार buyers मिलके एक buyer ना बन जाए, आपस में ही decide ना कर लें कि हम इससे ज्यादा इनको नहीं देंगे। अगर ये सब चीजें ये सब loopholes भर गए तो free market आज की date में और हमेशा से कैपिटलिस्ट इकोनॉमी मार्केट इकोनॉमी इज ऑलवेज अप्रिशिएटेड कंपेयर टू रेगुलेटेड मार्केट। अमेरिका इज अ मार्केट इकोनॉमी बट ऑब्वियसली फॉर दैट यू हैव टू बी अ डेवलप्ड इकोनॉमी, फॉर दैट बायर्स एंड सेलर्स शुड हैव इक्वल बार्गेनिंग पावर। सेलर्स और बायर्स के पास इक्वल बार्गेनिंग पावर होनी चाहिए। इंडिया की वो सिचुएशन है कि नहीं ये आप सब जानते ही हैं। सरकार ये सिचुएशन कैसे लाएगी कि बार्गेनिंग पावर जो है वो फार्मर्स के पास और प्रोड्यूसर के पास इक्वल हो, ताकि एक इक्विलिब्रियम प्राइस सेट हो जो कि रीजनेबल हो। तो ये है इकोनॉमिक्स एग्रीकल्चर बिल 2020 की। बाकी इसके पीछे बहुत पॉलिटिक्स हैं, वो मैं यहाँ डिस्कस नहीं करूंगी। एक चीज मैं आपको बता देती हूँ कि कुछ ही कम्युनिटीज ऐसी हैं जो मिनिमम सपोर्ट प्राइसेस के अंडर में आती हैं, बाकी जो है फार्मर्स बाहर ही बेच रहा था। तो ऐसा नहीं कि फार्मर अपना सारा प्रोड्यूस जो है वो सरकार की मंडीज में बेच रहा था और मिनिमम सपोर्ट प्राइस उसके साथ था, सबके साथ नहीं था। कुछ ही हैं दाल चावल जिनके साथ मिनिमम सपोर्ट प्राइस था, बाकी वो बाहर ही बेच रहा था। रेस्ट इज अप टू यू, यू डिसाइड वेदर इट इज गुड फॉर, बिकॉज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू द इकोनॉमिक फिनोमेना बिहाइंड दैट अपार्ट फ्रॉम व्हाट पॉलिटिकल रीजंस आर देयर। आप डिसाइड करिए दिस बिल इज गुड फॉर फार्मर्स एंड गुड फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ और नॉट। दैट्स फॉर इट। Thank you very much. Stay tuned. Take care. Bye.